पहला कदम, घबराएं नहीं। अपने आप को शांत रखें और स्थिति का आकलन करें। टूटे हुए पैर को हिलाने या वजन डालने की कोशिश न करें। यदि संभव हो तो किसी मजबूत लकड़ी की छड़ी या कपड़े से पैर को स्थिर करें। अपने साथी से मदद मांगें या आपातकालीन सेवाओं को कॉल करें। अगर आप अकेले हैं तो धीरे धीरे और सावधानी से निकटतम सहायता केंद्र तक पहुंचने की कोशिश करें। बीच बीच में आराम करें और अपनी ऊर्जा बचाएं। अपने रास्ते की योजना बनाएं और सुरक्षित मार्ग का चयन करें। हाइड्रेटेड रहें और अपने शरीर को सुनें। याद रखें, सुरक्षा पहले। मदद मिलने तक धैर्य रखें।